इधर काम कैसा लग रहा है? अब ठीक है ना? जोर से बोलो। ठीक लग रहा है। ठीक लग रहा है। 8 घंटा भी ड्यूटी बोला गया था, 8 घंटा ड्यूटी, 12 घंटा दोनों ड्यूटी है दोनों। अभी तुम कितना घंटा ड्यूटी कर रहे हो? 8 घंटे। 8 घंटा ड्यूटी कर रहे हो। मन चाहे तो इच्छा, जब इच्छा होगा जो 12 घंटा करके ओटी बढ़ेगा तो ओटी करोगे ना? 7 घंटे का बाद आप इमरजेंसी जोर से बोलो। 8 घंटा का बाद कुछ इमरजेंसी अगर ड्यूटी करना पड़ेगा तो ओटी हम 2 घंटा 4 घंटा करेंगे।